हेलो एवरीवन। तो आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट था जो रिसेंटली आपको जेकेएसएसबी की ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगा। आपको मैं बता दूं, आप सभी को जैसे पता है 2 दिन पहले एक नोटिफिकेशन आती है जेकेएसएसबी के जरिए, वो बताते हैं कि हमारे कुछ एग्जाम थे, 5, 6, 7 नोटिफिकेशन नंबर थे कुछ, तो वो एग्जाम इन्होंने पोस्टपोन कर दिए थे। अब बच्चों के मन में आशंका आ गई, उन्हें लगने लगा कि कोविड के कारण ये एग्जाम कैंसिल हो रहा है, और कुछ र्यूमर्स फैलाने वालों ने इसका फायदा उठाया। उन्होंने र्यूमर्स भी फैलाए कि हाँ कोविड के कारण एग्जाम पोस्टपोन हो गया एंड सो ऑन। मैंने आपको लेक्चर में भी बोला था, उस वीडियो में भी बोला था, मे बी इट्स नॉट बी अ रीजन, क्योंकि बाकी स्टेट्स में एग्जाम हो रहे हैं, हर स्टेट में एग्जाम हो रहे हैं, उल्टा स्कूल ओपन हो रहे हैं, कोविड की सिचुएशन अभी नॉर्मल है। टच वुड, मैं यही कहूंगा अभी नॉर्मल है, अभी एग्जाम हो सकते हैं। तो अब भी बच्चों के मन में आशंका थी कि हमारे एग्जाम जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट है वो भी आगे जाएगा। तो आज उसका आंसर जेकेएसएसबी देते हुए कहती है दैट वी आर गोइंग टू कंडक्ट सीबीटी एंड शॉर्ट हैंड टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर असिस्टेंट, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर। मतलब कि ये कुछ और पोस्टें हैं, इसके लिए वो सीबीटी मतलब इनका शॉर्ट हैंड टेस्ट होता है, तो वो इन्होंने लेने जा रहे हैं। आपको मैं बता दूं, जो आपके वो जो एग्जाम पोस्टपोन हुए हैं उनकी डेट बहुत जल्द आ जाएगी, घबराने वाली कोई बात नहीं है। मे बी द रीजन टेक्निकल, कंप्यूटर की अवेलेबिलिटी ना हो, बड़े से रीजन होते हैं। सीबीटी एग्जाम में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स रहती है, ठीक है। तो यही चीज है, आपको यही मैं कहना चाहूंगा कि जो आपका एग्जाम है टाइम पे ही होगा, आपको कोई भी घबराने वाली बात नहीं है कि हाँ एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगा, हम कब से प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा मोरल गिर जाएगा। ये लोग वो बेनिफिट ले जाते हैं जिनकी प्रिपरेशन हाई लेवल की होती है, उनको नीचे गिराकर। तो आपने अपने जो आप तैयारी कर रहे हो उसको गिनने नहीं देना, उस ग्राफ को नीचे गिनने नहीं देना। मुझे लग रहा है इस बार आपका एग्जाम हो जाएगा, अगर आपकी कोविड की सिचुएशन नॉर्मल रहती है, टचवुड नॉर्मल ही रहेगी। तो आप इधर देख सकते हो जिनका भी एग्जाम है, आपका एग्जाम होने जा रहा है ऑन 11 अक्टूबर, मतलब कि कोविड का नहीं है। इधर से इंडिकेशन मिल जाती है कि कोविड रीजन नहीं है। एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं, तो जैसी आपकी प्रिपरेशन चल रही है उसे जारी रखो, उसे कैरी ऑन रखो, ताकि कोई भी आपके आगे ना निकल जाए, आपको पीछे ना छोड़ जाए। तो यही था, आप देख सकते हो मैंने ये जेकेएसएसबी की ऑफिशियल साइट से लिया है, ठीक है। आप उधर से डाउनलोड भी कर सकते हो या हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ले सकते हो। तो यही था इंपॉर्टेंट अपडेट। तो ये सारी की सारी खुशखबरी अपने बाकी दोस्तों के साथ फैला दो, उन्हें कह दीजिए कि हाँ एग्जाम की तैयारी करते चलिए, एग्जाम होने वाला है। तो थैंक यू, और जो भी चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि हमारे एंड से कोई भी नया अपडेट आए या जेकेएसएसबी या किसी जॉब के रिलेटेड कोई भी अपडेट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे।